Hello learners, welcome to our channel GTB Classes. I hope you all are well. मैं आशा करती हूँ कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम साउंड्स ऑफ इंग्लिश के पार्ट 3 पे डिस्कशन करेंगे। पार्ट 1 और पार्ट 2 का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। इस वीडियो से पहले उसे ज़रूर देखें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन ताकि हमारी कोई भी नई वीडियो आए तो इसकी नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड हैप्पी रहें। लास्ट वीडियो में A to R पढ़ा था, इस वीडियो में S to Z पढ़ेंगे। उससे पहले हम आपको प्रोनाउंसिएशन की इम्पोर्टेंस बताना चाहते हैं। अगर प्रोनाउंसिएशन अच्छी रहेगी तो आपका इम्प्रेशन भी अच्छा रहेगा। S and the sound is sa, sun, Saturday, curse, sweet and the last one is sweat. ऐसे बहुत सारे words हैं इसके। Now, sha, sha and the words are sugar, sure, Asia and last one is Russia. Okay, इसको हम ऐसे कहीं पढ़ देंगे sugar तो गलत हो जाएगा ना। Sugar is right. Now ये दो words हैं smile and school. इसको कुछ लोग बोलने में बहुत गलती करते हैं, बहुत ही ज्यादा। स्माइल स्कूल ये क्या है? हमको हमेशा इसको स्माइल स्कूल ई को नहीं यूज करना है। स्माइल स्कूल नहीं होता है, स्माइल स्कूल। नाउ टी का पहला साउंड है टा। ओके, सो इसके कुछ वर्ड्स हैं टॉल, ईट, सैल्यूट, टेक, टैली। अगेन आई रिपीट, tall, eat, salute. Now we are at T and उसका दूसरा साउंड है ता एंड उसकी कुछ वर्ड्स हैं त्रिशूल एंड मंत्र। ये सब ना रिलेटेड टी के जो ता वाले होते हैं वो हिंदी के वर्ड से आके बनते हैं। ओके, नाउ वी आर एट यू एंड यू का पहला साउंड है या एंड वर्ड्स आर यूनिवर्सिटी, सैल्यूट, यूनिक, यूनाइट, यूनिवर्सिटी, सैल्यूट, यूनिक एंड यूनाइट। लर्नर्स, मैंने पहले ही बताया है ये सब एक ओवरव्यू है। आप जैसे जैसे प्रैक्टिस करते जाएंगे आपकी प्रोनाउंसिएशन एंड साउंड्स ऑफ इंग्लिश पे पकड़ बहुत अच्छी होती जाएगी। नाउ यू का दूसरा साउंड है छोटा वाला ऊ, लाइक पुल, पुश, पुल, पुश। ओके, नाउ यू का तीसरा साउंड है छोटा वाला आ एंड इसके कुछ वर्ड्स हैं अर्जेंट, रन, अम्ब्रेला, अर्जेंट, रन, अम्ब्रेला। प्रैक्टिस करते रहिए, आपकी प्रोनाउंसिएशन और स्पीकिंग स्किल बहुत ही जल्दी फ्लुएंट होने वाली है। ओके, नाउ वी आर एट वी एंड वी का साउंड होता है वा एंड कुछ वर्ड्स हैं वेरीफाई, वेरी, वायरस, वर्चुअल एंड लास्ट वन स्ट्राइव। वेरीफाई, वेरी, वायरस, वर्चुअल, स्ट्राइव। ओके, ये सब कुछ वी के हैं और वी के बाद आता है हमारा डब्लू एंड डब्लू का भी वाह होता है। दोनों में डिफरेंस बस यही है कि इसको बोलते टाइम, वाह वाला बोलते टाइम हमारा मुंह राउंड हो जाता है, गोल गोल। जैसे देखिए, आप खुद बोल के देखिएगा, विंड, विंडो, वॉट, विच, वॉच। इसको बोलते टाइम हमारा जो माउथ है वो राउंड हो गया है, उसका मुंह गोल हो गया है। नाउ लास्ट एक्स, एक्स का साउंड है ए and some words are X-ray, Xmas, okay, X-ray, Xmas। इसके कुछ ये सब words हैं। हम बस end पे ही हैं X, Y, Z और X का पहला साउंड जो हमने पढ़ा वो है ए और उसके words हैं X-ray and Xmas। Now we are at X और उसका जो साउंड है वो है za and some words are Xerox, Xerox, ज़ाइलोफोन। यहाँ पे एक्स का साउंड क्या आ रहा है? जा और नीचे जा। ज़ेरोक्स, ज़ाइलोफोन। जा नहीं पढ़ेंगे, इसको जा पढ़ेंगे और इसका जो प्रोनाउंसिएशन है, साउंड है, ध्वनि है ज़ेरोक्स, ज़ाइलोफोन। नाउ एक्स के कुछ और साउंड है जैसे टैक्स, मैक्सिमम, मैक्सिम, टैक्स, मैक्सिमम, मैक्सिम। ओके, ये सब इसके एक्स के साउंड है। 3 साउंड हम लोगों ने पढ़े एंड लास्ट वन इज दिस। नाउ वी आर एट वाई एंड वाई का पहला साउंड है या एंड उसके कुछ वर्ड्स हैं येल, hear,
इसको हम लोग गलती से क्या पढ़ते ईयर, ये ईयर नहीं है, ये ईयर है, year 2020 is very bad, year. Okay, now the second sound of y is, second sound जो y का है, पहला साउंड तो या हो गया, दूसरा होता है छोटा वाला ई, छोटा वाला ई, and the words are bicycle, mistake, bicycle, mistake. Okay, y का दूसरा, पहला हमारा या था, दूसरा छोटा वाला ई हो गया. Now अब हम एकदम एंड पे ही हैं. नाउ z का भी जा होता है and some of its words are, they are coming, some of its words are zoo, zip, zip. So learners, हमने A to Z पूरी साउंड्स ऑफ इंग्लिश पढ़ ली है. अब हमें नहीं लगता है कि आपको प्रोनाउंसिएशन में कोई भी दिक्कत आनी चाहिए. बस एक चीज की कमी रह गई तो दिक्कत आ सकती है, वो है प्रैक्टिस करने की. प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट. किसी भी चीज में अगर हमको बेहतर होना है, बेस्ट होना है, तो हमें उसमें वर्क हार्ड करना पड़ेगा. उसको करने की प्यास होनी चाहिए, उसको करने की इच्छा होनी चाहिए, तभी तो हम उसको पूरा कर पाएंगे. अच्छा आप ही बताइए, अगर कौवे को प्यास लगी होगी तो वो खुद कुएं के पास जाएगा ना, कुआं खुद तो चल के आएगा नहीं. तो अगर आपको अपनी इंग्लिश अच्छी करनी है, अपनी प्रोनाउंसिएशन अच्छी करनी है, तो वर्क तो भाई करना पड़ेगा, प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी, और रीडिंग तो बिल्कुल ही करनी ही पड़ेगी. नाउ अब हम एंड पे हैं, तो कुछ सर्वाइवल फ्रेज प्रैक्टिस तो करनी ही चाहिए. तो जल्दी से हम प्रैक्टिस करते हैं सम सर्वाइवल फ्रेजेस. कुछ पहले हमने किए थे, अब आज हम कुछ करेंगे. तो जल्दी से प्रैक्टिस करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए. आई होप कि आप जो मैं बताने वाली हूँ इसको अपनी डेली लाइफ में ज़रूर यूज़ करेंगे, और लास्ट वीडियो में जो मैंने बताया था उसको आप लोग यूज़ ज़रूर ही कर रहे होंगे. तो आइए पहला पढ़ते हैं. गॉड्स ग्रेस, भगवान की कृपा. कभी कभी क्या होता है, हमको भी कॉन्ग्रेट्स बोलता है, विश करता है, कॉन्ग्रेचुलेशन यू गॉट अ न्यू जॉब. तो हम क्या कहते हैं, सब भगवान की कृपा से. तो अब से इंग्लिश में क्या कहेंगे, इट्स ऑल अबाउट गॉड्स ग्रेस. इट्स ऑल अबाउट गॉड्स ग्रेस. जो कुछ भी है वो भगवान की कृपा से है. तो उसकी इंग्लिश क्या है, इट्स ऑल अबाउट गॉड्स ग्रेस. डोंट विस्पर, कानाफूसी मत करो, फुसफुसाओ मत. कभी कभी क्या होता है, कुछ लोग बहुत धीरे धीरे करके बात करते हैं और इससे बाकी लोग डिस्टर्ब होते हैं. तो हम इंग्लिश में क्या कहेंगे, डोंट विस्पर, फुसफुसाओ मत. बात करनी है तो तेज से करो, धीरे नहीं. डोंट विस्पर, कानाफूसी मत करो. नाउ इट्स डन, हो गया. हमें कोई वर्क मिलता है और हमारा हो जाता है, तो अब से हम इंग्लिश में क्या कहेंगे, इट्स डन. माई वर्क इज डन, और इट्स डन. नाउ लेट इट बी, छोड़ दें, जाने दें. कभी कभी कुछ चीज़ें होती हैं, उन्हें हमें छोड़ देनी चाहिए, जैसी हैं वैसी रहनी चाहिए. लेट इट बी, छोड़ दो, जाने दो, जो होगा देखा जाएगा. लेट इट बी, छोड़ दो, जाने दो. नाउ डोंट से एनीथिंग, कुछ मत कहो. कभी कभी लोग एक्स्ट्रा बोलते हैं, बेमतलब का बोलते हैं, नीड नहीं रहती फिर भी बोलते हैं. तुमने कुछ मत कहो, चुप रहो, शांत रहो. तो इंग्लिश में क्या कहेंगे, डोंट से एनीथिंग. डोंट से एनीथिंग, कुछ मत कहो. सो लर्नर्स, मे गॉड ब्लेस यू, भगवान तुम्हारा भला करें. हम दूसरे को विश करके ऐसे बोल सकते हैं बर्थडे पे कभी भी, मे गॉड ब्लेस यू, भगवान तुम्हारा भला करें. मे गॉड. सो लर्नर्स, थैंक यू सो मच. पार्ट 3 आपने देख लिया. अगर आपने अभी तक पार्ट 1 एंड पार्ट 2 नहीं देखा है तो उसे ज़रूर देखिए. उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तभी आपको फ़ायदा होगा. तीनों वीडियोस को अच्छे से देखिए और अपनी प्रोनाउंसिएशन को अच्छा कर लीजिए. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लीजिए. लाइक करिए, शेयर करिए एंड खुश रहिए. थैंक यू.